आ गया। ओ भाई साहब ले वो फसी है वो नहीं तेरे से बोल ले खत्म बोल वो भी गायब पीछे रहो पीछे बंदे खड़े आए ओ यार हम सेफ है रुक अंदर को घुस जा हे भगवान भैंस ओ तेरी ओ यार ये खाए था फोटो साइड है ना मुंडा माई दुआ ओ यार जाना परे वाला देखिए खतरा था है वे क्या करिए वे पूरा गया पर
ओ भाई साहब ले ओ फसी है ओ नहीं तेरे से कोल ले खत्म बोल वो भी गायब ले बोल वो गायब होगी पूरी कौन मामा आया वे क्या करिए वे ये ओ भाई साहब ले ओ फसी है ओ नहीं तेरे से कोल ले खत्म बोल वो भी गायब ले बोल वो गायब होगी पूरी कौन मामा बाबा खाए था तो यार एक काम करो, दोबारा पानी आएगा, अपनी गाड़ियां सारी सेव करके जितनी जल्दी हो सकता है निकलो यहाँ से। दोबारा पानी आएगा, फ्लैश करके निकलो, ऊपर से बारिश तेज हो रही है ना। हाँ, जहाँ जो लगाना लगा के निकलो यहाँ से, सेफ्टी रखो अपनी, ठीक है। इलेक्ट्रिकल कनेक्शन बंद रखो सारे, और पानी तेज हो रहा है। देख कहीं कार वाला यहाँ फंस गया था। सारे शरणार्थी